हेलो फ्रेंड्स, टारगेट विद गोस्वामी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं सुनील गोस्वामी। आज से हम हरियाणा पुलिस और हरियाणा सब इंस्पेक्टर एग्ज़ाम के लिए जो कंप्यूटर का पोर्शन है उसका आज हम लेसन फर्स्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं। बेसिक से कराऊंगा बिल्कुल। तो ये हरियाणा पुलिस में जो 10 क्वेश्चन आएंगे और एसआई में भी कंप्यूटर आएगा, तो उसके लिए मैंने ये सीरीज स्टार्ट की है। तो आज का हमारा ये फर्स्ट लेसन होगा। आपको इसके बाद मैं सारा का सारा कंप्यूटर जितना भी इंपॉर्टेंट होगा वो सारा इसी पे आपको मिल जाएगा वीडियो के माध्यम से। तो जो दोस्त पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिस सबसे पहले मेरा नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। जो भी मैं वीडियो पोस्ट करूँगा इसकी मैं अलग प्लेलिस्ट में कंप्यूटर नाम से एक बना दूंगा, तो आप वहाँ जाके आप सारी की सारी अपलोड की हुई सारी की सारी देख पाएंगे। और इसकी पीडीएफ फाइल है वो लास्ट में इसके मैं बताऊंगा किस प्रकार से आपको प्राप्त करनी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ भी सभी पीडीएफ प्रोवाइड हो जाती हैं। और आपके लिए अलग से व्हाट्सएप ग्रुप का भी एक अलग से सिस्टम स्टार्ट किया गया है, तो वो भी मैं वीडियो के लास्ट में। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। स्टार्ट करते हैं। देखिए, कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति तथा परिभाषा क्या है। सबसे पहले हमें समझना होगा कि कंप्यूटर चीज़ क्या है, किस प्रकार से ये काम करता है और किस प्रकार से इसकी उत्पत्ति हुई, किस प्रकार से ये मिला। तो देखिए, कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के, कौन सी भाषा के? लैटिन भाषा के कंप्यूटर शब्द से हुई है। परंतु कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति कंप्यूट शब्द से हुई है। हालांकि दोनों का जो अर्थ है, दोनों का मीनिंग है वो एक ही होता है, गणना करना, काउंटिंग करना। तो कंप्यूट या कंप्यूटर दोनों ही एक ही बात है, गणना करना। तो अलग अलग परिभाषा दी गई है अलग अलग विशेषज्ञों द्वारा। तो आप समझ गए हैं कंप्यूटर की परिभाषा क्या है। इसमें यही है कि इसकी जो उत्पत्ति है वो कंप्यूट शब्द या कंप्यूटर दोनों किसी भी से मान सकते हैं। अब देखिए, कंप्यूटर शब्द अंग्रेजी के 8 अक्षरों से मिलकर बना है। जो आप देख ही सकते हैं, COMPUTER 8 हैं टोटल, जो इसके अर्थ और इसके अधिक व्यापक बना देते हैं। इसका अलग अलग मीनिंग निकलता है। जैसे C से कॉमनली, O से ऑपरेटेड, M से मशीन, P से पार्टिकुलरली, U से यूज्ड फॉर, T से टेक्निकल, E से एजुकेशनल एंड R से रिसर्च। तो ये कंप्यूटर के सारे अर्थ हैं। कंप्यूटर का तात्पर्य एक ऐसे यंत्र से है जिसका उपयोग गणना, प्रक्रिया, यांत्रिकी, अनुसंधान, शोध आदि कार्यों में किया जाता है। कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का संयोजक है जो डाटा को सूचना में बदल देता है। तो आपको कंप्यूटर का अर्थ, इसकी परिभाषा समझ आ गई होगी। मतलब ये गणना, प्रक्रिया और यांत्रिकी, अनुसंधान, शोध आदि कार्यों में किया जाता है। कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों का एक मिक्स संयोजन है और जो डाटा को सूचना में बदलता है। अब इसका जो फंक्शनिंग ऑफ ए कंप्यूटर सिस्टम है वो देखते हैं। फंक्शनिंग ऑफ ए कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर की प्रणाली की जो कार्यपद्धति है, कंप्यूटर के द्वारा निम्न 4 कार्य किए जाते हैं। सबसे फर्स्ट है इनपुट। कंप्यूटर में डेटा तथा सूचना को भेजना इनपुट कहलाता है। ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सीपीयू की काफ़ी बार फुल फॉर्म पूछ लेते हैं। जो कंप्यूटर का माइंड है उसको सीपीयू बोलते हैं। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के लिए डेटा और निर्देश भेजता है। इनपुट, हम कोई भी कीबोर्ड के माध्यम से कोई इनपुट डालते हैं तो वो सीपीयू मतलब उसको कलेक्ट करता है भी क्या सूचना भेजी है, किस प्रकार से इस पर कार्य करना है, क्या निर्देश भेजना। तो ये सीपीयू के मतलब एक इनपुट, हम कोई इनपुट के माध्यम से कुछ भी उसे अटैच करते हैं। तो ये नेक्स्ट होता है प्रोसेसिंग। अब इनपुट आपने कुछ किया उसके अंदर, तो फिर आफ्टर क्या होगा, प्रोसेस करेगा। सीपीयू कंप्यूटर के निर्देशों को एग्जीक्यूट मतलब कार्य करने के लिए करता है। प्रोसेसिंग कहते हैं ना, कंप्यूटर इज इनपुट डिवाइस विच कैन इनपुट द डाटा एंड आफ्टर प्रोसेस आउटपुट के रूप में रिजल्ट देता है। तो ये प्रोसेसिंग होता है, कंप्यूटर सीपीयू के दिशा निर्देशों पर कार्य करता है। अब आउटपुट क्या चीज़ है? आउटपुट ये एक उपयोगकर्ता को संसाधित डेटा उपलब्ध कराता है। जैसे हमने कोई चीज़ इनपुट किया, उसके अंदर हमने कमांड दी इनपुट के माध्यम से। फॉर एग्जांपल हमने पेन ड्राइव लगाया और हमें एक आउटपुट के रूप में हमें एक प्रिंट चाहिए। तो प्रिंट चाहिए तो वो प्रिंटर के माध्यम से मिलेगा हमारे को।
तो वो आउटपुट के रूप में हमारा जो हमने जो उसको कार्य करने के लिए दिया वो उसने हमारे को आउटपुट के रूप में दे दिया। ठीक है। स्टोरेज क्या है? स्टोरेज ये डेटा और प्रोग्राम को स्थायी रूप से स्टोर करता है। मतलब हमने कोई भी चीज़ उसमें कॉपी पेस्ट किया उसमें स्टोरेज के लिए, तो वो चीज़ स्टोर हो जाती है उसमें, स्थायी परमानेंट हो जाती है स्टोर। आगे देखिए कंप्यूटर की विशेषताएं क्या है, फीचर ऑफ कंप्यूटर क्या है। फीचर ऑफ कंप्यूटर देखिए, सबसे पहले हम कंप्यूटर की गति क्या है, स्पीड क्या है। कंप्यूटर 1 सेकंड में लाखों गणनाएं कर सकता है। आदमी नहीं कर सकता, कंप्यूटर कर सकता है। वर्तमान समय में कंप्यूटर नैनो सेकंड 10⁻9 में भी गणनाएं कर सकता है। तो ये नैनो सेकंड में गणनाएं करता है, 10⁻⁹ है उसमें गणनाएं कर सकता है। त्रुटि रहित कार्य, मतलब गलतियां नहीं होती, एक्यूरेसी के साथ काम होता है। कंप्यूटर कठिन से कठिन प्रश्न का बिना त्रुटि एरर के परिणाम निकाल देता है। गणना के दौरान अगर कोई त्रुटि पाई भी जाती है तो वह प्रोग्राम या डेटा में मानवीय गलतियों के कारण होती है, क्योंकि कंप्यूटर अब खुद तो चल नहीं सकता, उसको हम ही मतलब उसे हमारे द्वारा चलाया जाता है। तो जो भी उसके प्रोग्राम में गलतियाँ होंगी वो मानव के कारण ही होंगी। अगला है स्टोरेज कैपेसिटी। देखिए भंडारण अक्षमता, हिंदी में बोलते हैं स्टोरेज कैपेसिटी। कंप्यूटर अपनी मेमोरी में सूचनाओं का विशाल भंडार संचित कर सकता है। मतलब वो उस पर डिपेंड करता है कि आपकी हार्ड डिस्क कितनी है, तो स्टोरेज किस प्रकार से है, तो वो उसी अनुसार है वो कितना भी डाटा आप उसमें स्टोर कर सकते हैं। इसमें आंकड़ों में प्रोग्रामों में भंडारण की क्षमता होती है। कंप्यूटर का जो एक्सटर्नल तथा जो बाह्य और आंतरिक इंटरनल संगणन माध्यम से, जैसे हार्ड डिस्क है उसके अंदर फ्लॉपी डिस्क है, मैग्नेटिक टेप है, CD रोम है, असीमित डेटा और सूचनाओं को संगणन किया जा सकता है। मतलब ये सारे के सारे क्या हैं, स्टोरेज हैं, कुछ इंटरनल हैं कुछ एक्सटर्नल हैं। ठीक है, हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, मैग्नेटिक टेप है, CD रोम है, क्योंकि तो इसमें हम स्टोरेज कर सकते हैं। आगे देखिए वर्सेटाइल, बहुउद्देशीय। कंप्यूटर की सहायता से विभिन्न प्रकार के कार्य संपन्न किए जा सकते हैं। आधुनिक कंप्यूटर से अलग अलग प्रकार के कार्य एक साथ करने की कैपेसिटी है। मतलब एक टाइम में हम अलग अलग कार्य कर सकते हैं, यह वर्सेटाइल में लिया जाता है। अगला है इसमें गोपनीयता क्या है, सीक्रेटली क्या है इसमें, तो पासवर्ड डाल सकते हैं। पासवर्ड के प्रयोग द्वारा कंप्यूटर कार्य को गोपनीय बनाया जा सकता है। हम अपनी चीज़ को मतलब पासवर्ड डाल सकते हैं ताकि और कोई हमारी वो चीज़ गोपनीय रहे। अगर है डेलीगेंस, मतलब इसकी सक्षमता क्या है, एक मशीन होने के कारण कंप्यूटर पर बाहरी वातावरण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। वह किसी भी कार्य को बिना रुके लाखों करोड़ों बार कर सकता है। मतलब उस पर कोई बाहरी वातावरण का प्रभाव नहीं पड़ता, वो बिना रुके बिना थके कार्य कर सकता है। अगला है ऑटोमेटिक, स्वचालित। कंप्यूटर एक स्वचालित मशीन है जिसमें गणना के दौरान मानवीय हस्तक्षेप की संभावना नगण्य रहती है। हालांकि कंप्यूटर को कार्य करने के लिए निर्देश मनुष्य द्वारा दिए जाते हैं। मतलब इसको जो चलाने की प्रोसेस है वो आदमी करता है, लेकिन मतलब चलाता है, लेकिन जो इसकी खुद की प्रोसेस है जो गणना करने की है वो इसी के द्वारा की जाती है। इसको प्रमोट मतलब आदमी द्वारा दिशा निर्देश दिए जाते हैं, क्या चीज़ करनी है, हमें क्या चाहिए, वो कंप्यूटर अपने आप हमारे को प्रोसेस के माध्यम से दे देता है। तो ये आज का हमारा फर्स्ट लेसन था। इसमें हमने जो पढ़ा है वो इसमें कंप्यूटर की परिभाषा पढ़ी है हमने, कंप्यूटर के जो फीचर क्या है, विशेषताएं क्या हैं इसकी वो पढ़ी है, फंक्शन सिस्टम क्या है इसका, और कंप्यूटर जो शब्द है जो 8 शब्दों से मिला है उनका क्या क्या मीनिंग्स है। तो ये आज हमने पढ़ा। अब मैं बता रहा हूँ आपको, जो ध्यान से सुनना, आपको व्हाट्सएप ग्रुप ऑनलाइन स्टडी ग्रुप है, ये स्पेशल हरियाणा पुलिस, रेलवे और HSSC SSC के लिए बना है। ठीक है, समय समय पर इस ग्रुप में PDF आपको डेली मिलेंगी और जो कंप्यूटर के लेक्चर हैं वो आपको डेली इसी पे मिलेंगे। तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब देखिए इसमें बॉयज़ और गर्ल्स के अलग अलग व्हाट्सएप एक ही नंबर से प्रमोट किए जाएंगे, लेकिन इनको देखिए 0HHA01 HHA02 है, 2 कोड दिए गए हैं बॉयज़ और गर्ल्स के, और आप इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर कीजिए। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और लाइक करें और कमेंट करके बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। और आप हमारी वेबसाइट www.targetwithgoswami.com इस पे आप विजिट करके यहाँ से भी आप PDF के रूप में हर प्रकार के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। आज के वीडियो में इस सेशन में इतना ही। अगली वीडियो में हम कंप्यूटर के जो लेसन नंबर 2 है उसमें हम आगे जारी रहेंगे। टाइम पे आपको वीडियो में
वीक के अंदर 3 से 4 वीडियो प्रोवाइड करा पाऊँगा मैं आपको। और हमारा हिस्ट्री का सेशन चल रहा है, मैम करा रहे हैं मनीषा चौधरी जी, तो उनके आप अभी तक 6 लेसन कंप्लीट हो चुके हैं, तो वो नहीं देखे हैं तो वो भी आप देख लें। तो चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी बेनिफिट मिल सके। धन्यवाद।